जर्मनी से एक बच्ची का सवाल है कि क्या हजरत आदम को दुनिया ही के एक हिस्से में रखा गया था क्या वो आसमानी जन्नत में नहीं रहे थे आसमानी जन्नत से इनकी क्या मुराद कहाँ वाकया है आसमानी जन्नत मेरे नजदीक तो जमीन पे वाकया है जब तक हम यहाँ रहते हैं तो वो आसमानी ये कहना कि आसमानी जन्नत में नहीं रहे बिल्कुल गलत बात है लेकिन इसलिए मैंने पूछा कि ये इनसे पूछना चाहिए कि आपके नज़दीक आसमानी जन्नत है किस मकाम पर क्या वो ये जो हमारे निज़ाम शमसी है इसमें से किसी जगह है अगर यहाँ है तो तो फिर जहनम है क्योंकि तो ऐसे हालात ख़तरनाक हैं गर्मी ऐसी है अगर गर्मी है कि वो लोहा मिट्टी तांबा हर एक को पिघला दे कुछ भी बाकी ना रहे वहाँ किसी गरीब को बेचारे को रखना जन्नत का नाम देकर तो बड़ा या बात बड़े या बात है और या फिर सर्दी है तो इतनी सर्दी है बाद इलाकों में बाद वक्तों में कि कोई जिंदगी वहाँ पाली नहीं सकती तो उसको जन्नत कह के इनके नज़दीक खुदा ने वहाँ से निकाला था उनके तो मज़े हो गए गुनाह करके इस मुसीबत से निजात मिली हो ही नहीं सकता फर्जी बातें हैं ये सब जन्नत जिसका जिक्र है वो रूहानी जन्नत ही है वो आसमानी जन्नत ही है और वो खुदा तला के हकाम के ताबे आने से मिलती है वो शजर तैयब जिसका ज़िक्र है उससे मुराद खुदा तला की रजामंदी के फलों पलों दरख्त है वो शजर खबीसा जिसकी बात हो रही है उससे मुराद शैतानी बातों में आकर किसी फ़ायदा उठाने का नाम है वो फल जो है शैतानी बातों में आकर कोई फ़ायदा उठाने का फल वो उस दरख्त को लगता है जिसे शरीफ शाजर खबीसा कहते हैं तो जाहिर बात है कि जो शख्स अगर कोई शख्स गलती से ख़ा इरादा ना भी हो क्योंकि हजरत आदम के मतलब क़ुरान करी ने फरमाया व लम नजद लहू आज़मा उसने बिल इरादा गुना नहीं किया था हमने उसके अंदर गुनाह का कोई अज़म नहीं पाया बाज़ कहते हैं नेकी का आज़म नहीं था मैं इसको तस्लीम नहीं करता क्योंकि अम्बिया तो सारे अज़म होते हैं उनमें इतफ़ाकी गलती एक की हो तो खुदा ये फतवा दे दे कि उसके अंदर नेकी का अज़म ही कोई नहीं ये दुरुस्त बात नहीं लगती लम रजिद लहू अज़मा में वैसा ही फ़तवा है जैसे हजरत यूसुफ़ के मतलब है कि आपका कोई बुराई करादा नहीं था तो इस पहलू से अगर गलती से भी दफ़ा इंसान एक शैतानी वसफिस में पढ़ के कोई फेल कर बैठता है तो उसकी फिर सज़ा एक तभी सज़ा भुगतनी पड़ती है और उसके नतीजे में जो दूसरे लोग हैं उन पर भी वो बात पड़ जाती है ये वो मजमून है इसकी तफसील कुरान करीम ने बयान नहीं फरमाई ना हमें हमारे पास जराएँ हैं कि पूरी तफसील मालूम कर सकें क्या वाक़ हुआ था उसके क्या बद असरत हुए थे किस तरह वो जन्नत की सोसाइटी जो नबी के आने से बनी थी वो रफ्तार रफ्तार गैर जन्नती सोसाइटी में तब्दील होनी शुरू हो गई यहाँ तक कि अल्लाह तरमा एहब तू मिन जमिया तुम सारे के सारे यहाँ से निकल जाओ अब एहब तू का लफ्ज बता रहा है बड़ा वाजे कि हज़रत आदम आजमलाम की उस वक्त तक बख्शिश हो चुकी थी बस आपकी गलती का फल नहीं है जिसके नतीजे में निकाला जा रहा है ये ख्याल ही गलत है कौम के लोग जो दो नहीं थे ज्यादा थे उनसे भी ये गलतियां सरजाद हुई हैं और उनके यहाँ आज़म भी होगा इरादे भी होंगे गलती के तो उस पर अल्लाह तारा ने आखिर फरमाया कि एहब तु मना जमीया अगर आज़म और हवाही की बात होती है और उन्हीं की गलती की तरफ इशारा होता तो कोई अरब इसको इस तरह बयान कर ही नहीं सकता एहबता चाहिए था तू दो दू, तुम दोनों ए आदम और हवा तुमने गलती की निकल जाओ यहाँ से वे भी अजीब लगता कि ये खुदा कहता एक तरफ कहते मैंने माफ़ कर दिया बात ख़त्म हो गई अच्छा माफ़ किया अच्छी बात ख़त्म की कि दूसरे सांस में ये कह दिया कि निकलो यहाँ से तो लोग ये गौर नहीं करते कि तस्वीर का सिकर नहीं है जमा कहे कौम को निकाला है असल में जब कौम को निकाला जाए तो रभी भी साथ निकलता है जब कौम ने मूसा की कौम में म किया था तो मूसा को सज़ा नहीं मिली थी एक तब एक कुदरती सजा उनको भी साथ जंगलों में भटकना पड़ा तो आदम माफ़ी के बावजूद कौम की सजा के नतीजे में तकलीफों में मुबला हुए ये मजमून है और रूहानी जन्नत वही थी जो इस दुनिया में अल्लाह के फजल के साथ आज़म लेकर आए थे ठीक है अब